अस्सलाम वालेकुम दिशा फैमिली। बात होगी अपने घर दे विच और मैं भी ठीक हूँ, बच्चे भी ठीक हैं। आज है मंडे जो कि फर्स्ट डे छुट्टी था बच्चों दी, क्योंकि मैंने आपको बताया था पेरेंट्स की टीचर्स की स्ट्राइक, पेरेंट्स की स्ट्राइक तो कभी हो ही ना जावे। टीचर्स की स्ट्राइक चल रही है अल्बर्टा के अंदर और बच्चे घर में हैं और दिखाती हूँ क्या करना। बच्चों ने नाश्ता कर लिया। आज मेरे साथ बहुत ही अच्छा चीज़ हुआ। मैं सुबह उठी, नमाज का टाइम था तो ना मेरी आंख खुल गई। मैंने कहा यार रहने देती हूँ, क्या करना है, स्कूल तो बच्चे जा नहीं रहे, सोती हूँ 10-11 बजे उठूंगी। मैंने कहा नहीं यार, अल्लाह ने मुझे कहा कि नमाज पढ़ने के लिए आना। तो मैं उठी, नमाज पढ़ी, कुरान पढ़ा, अल्लाह का शुक्र अदा किया। उसके बाद में इतनी सुकून की नींद, मैं कब 11 बजे तक 12 बजे तक सोती रही, मुझे पता नहीं चला। और मैं लिविंग रूम में सो गई थी नमाज कुरान पढ़ के ना। तो बच्चे आए, बच्चों ने टीवी लगाया, बच्चों ने खुद ही नाश्ता किया अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब कोई सीरियल खाते हैं ना, तो सीरियल दूध वगैरह डाल के इन लोगों ने जोहा को भी दे दिया। मुझे किसी ने उठाया नहीं, वो इत्तेफाक से मेरी आंख खुली तो मैंने देखा बच्चे नाश्ता कर चुके हुए थे और टीवी चल रहा था अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर मैं उठ के अपना नाश्ता नुश्ता किया तो मैं कहा चलो यार आज का ब्लॉग शुरू किया जाए, आपको बताया जाए कि थैंक यू सो मच, कहा जाए आपको थैंक यू सो मच आप लोग। मैं ना अच्छा ये देखें, मैं से यहाँ खड़ी होकर बना रही हूँ और है ना साथ साथ मैं क्या कहते हैं खुद को देख रही हूँ कि मैं शीशे में देख रही हूँ इस कैमरे के बजाय, तो मेरी गलती है। तो मैं अब इस कैमरे में देखूंगी आई टू आई। आपको थैंक यू बोला जाए क्योंकि अभी आदत थी ना, थैंक्स बोला जाए। आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और मेरी वीडियो को पूरा देख रहे हैं, स्किप किए बगैर। आई रियली अप्रिशिएट, थैंक यू सो मच। अच्छा आज बताती हूँ कि आज मैंने करना क्या क्या। आज मैंने घर का थोड़ा सा नीट एंड क्लीन, कल मैंने दाल बनाई थी और दाल बनाने के बाद ये हालात हो गए थे। और बनाने के बाद मेरी ना कल टांग में बहुत ज़बरदस्त दर्द हो रही थी, तो मैंने कहा यार आज मेरे से और नहीं होगा। मगरिब इशा की नमाज भी मैंने पढ़ी थी, बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही थी। इन लोगों ने मेरी टांग के अंदर ना वो जैसे ना पेन किलर लगाते हैं ना ट्यूब, वो भी लगाई थी, फिर एक दबाया भी था, लेकिन अभी ऐसा लगी हुई थी, लेकिन मुझे सुकून नहीं आया। फिर मुझे ऐसी बेड के ऊपर नींद आई, मैं सो गई। तो आज मैं करूँगी इसको साफ़। बच्चे दिखाती हूँ क्या करें। मैंने ये भी निकाला, मैंने इसको भी साफ़ करना है। यार मैंने ना उसको साफ़ करने की कोशिश की है, ये उतर नहीं रहा काला काला, पता नहीं कुछ टिप है तो मुझे बताना। ये साफ़ करना है मैंने, इसको साफ़ करना है मैंने, इसको वॉश करना है मैंने, इन तीनों को मैंने वॉश में डालना है, ठीक है। ये वॉश करना है मैंने, दीवारें साफ़ करूँगी मैंने, माइक्रोवेव अंदर से भी दिखा दूँ कितना गंदा हो गया है, ठीक है। ये देखें गंदा हो गया, ये भी साफ़ करना है मैंने। इसको उठा के आज मैं पीछे से साफ़ करूँगी और बस ये करूँगी। शुक्र है बर्तन नहीं है धोने वाले। बच्चों ने आई थिंक बहुत तमीज़ के दायरे में रहते हुए काम किया आज। क्यों भला आज मैं आपको बताती हूँ। अच्छा मैं इसको बात में करते पहले दिखा दूँ बच्चे कर क्या रहे। बच्चों तमीज़ के दायरे में इसलिए हैं क्योंकि अली ने यूज़ करनी थी डिवाइस, और अली का मिशन, अली हैदर लुक एट मामा, आपका मिशन है ना पानी की बॉटल, 1 घंटे के अंदर वो पानी की बॉटल मिशन फिनिश करो, ठीक है। जोई मैं आपको भी पानी की बॉटल देती हूँ, ठीक है। जोई मुझे पहले 5 मिनट से कह रही मेरे से यू माई फेवरेट बेबी रिमेंबर। आप लोग सोच रहे होंगे कि जोहा कंगी नहीं करती, जोहा कंगी करती, पर जोहा की हेयर स्टाइल है ये आगे से लट्टे निकालती है और लट्टा से चक्कर के बीच इधर लगता है कि पता नहीं बेचारी ने कंगी की नहीं। इधर देखो। ओके जनाब, अब ये आयशा यहाँ पे बैठी हुई, आई थिंक किसी ने अपना ही रूम साफ़ किया, लेकिन वो पीछे वाले जो पिलोज है ना वहाँ पे लगा के थोड़ा काम ठीक नहीं किया, वो मैं इनको करवाती हूँ भी ठीक। तो गाइज आई गिव यू 20 मिनट, चिल व्हाटएवर जो करना है कर लो, क्योंकि आप लोगों ने मुझे डिस्टर्ब नहीं किया था, ठीक है। क्योंकि थैंक्स पे तो बोलना बनता है ना। तो मैंने सफाई शुरू की थी, साथ साथ मैंने कहा चलो तुम दिखाऊँ। वॉशरूम से भी अंदर से साफ़ करना शुरू किया, चीज़ें निकाली हैं मैंने, और आज मैंने डीप क्लीनिंग करनी। यार यही कुछ होता है घर में, और क्या करें। हैं? नो I don't know maybe 1 week। हैदर पानी पियो इसको। I don't what did you say? हाँ नहीं कहते बेटे, ये कर you bored okay। ये एक जोई मुझे मूव नहीं करना, कितनी खूबसूरत लगे। जोई मुझे हिलाओ मत जान,
ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं माशाल्लाह। ये इनके कलर ये नॉर्मली ग्रीन थे, क्योंकि इस वेदर में अब दरख्तों के कलर चेंज होते हैं, रेड, ब्राउन, येलो और ऑरेंज भी होता है 100%। ये देखें कितने, यस ग्रीन तो बेटे होते ही हैं। ये देखें ये कितने पर्पल कलर का कलर है, कितने खूबसूरत लग रहे हैं। ओके चलो जनाब सफाई कर ले, क्योंकि मैं बंद करूँ, ठंड हो रही है ना, सफाई कर लूँ ठीक है, फिर इंशाल्लाह आपको बताती हूँ। ओके और अगर बाहर जाने का भी कुछ है नहीं, क्योंकि मैं बच्चों को लेकर जाकर बीमार नहीं करना चाहती हूँ। कल भी जोहा को ठंडी लगी थी, परसों भी जब मैं इंट्रो की वीडियो बना रही थी, और चक्कर के बीच में ना जोहा की तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी। मतलब कि काफ़ी नहीं है, उसको बस ये था लेजी हो रही थी, बुखार हो गया था। मेरा मुँह कितना बुरा लग रहा है, मैं शीशे में आके देख रही हूँ। चलो मी आई कैन प्ले विद यू ठीक है। हाँ क्या खाना है मेरे बब्बे ने? पहले मैं अभी जोहा की हेयर ब्रश करूंगी, कपड़े चेंज करूंगी। नो चल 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 कैंडी थी भूखी, कैंडी नहीं देनी यार। अगर मैं कैंडी दूंगी ना इसको, फिर इसलिए ना वो क्या कहते हैं, खाना नहीं, दोपहर का लंच नहीं करना इसलिए तो। और कैंडी ओके जनाब, मैं ये देखें मैं अभी कर लूँ ठीक है, मैं इसके कपड़े भी चेंज करूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। मैं ना बार बार शीशे को देख रही हूँ, तो इंशाल्लाह फिर आपको बताती हूँ ठीक है। अच्छा जनाब ये देखें, इसके अंदर से ना काफ़ी सारा निकल रहा है, मैं इसको साफ़ करने की कोशिश कर रही हूँ। कहाँ गया ब्रश बेचारा? ये कर रही हूँ शैम्पू। अभी मैं इसको ये देखें, मैं इसके साथ करने की, ये ना डॉलरामा से भी मिल जाता है बाय द वे। ये चीज़ ना मुझे अम्मी ने, जब मैं आई थी ना पाकिस्तान से, तो मुझे अम्मी ने दी थी। मुझे इतना दुख हो रहा है ना बेचारा, ये गंदा हो गया। कितने टाइम बाद मैं इसको वॉश कर रही हूँ यार। इन चीज़ों को ना वैसे सही बात है, इनको मेंटेन रखने के लिए ना, ये चीज़ें साफ रखने के लिए ना इनको। यस अली क्यों? अगर मैंने बोला ना लंच करना और अभी पीछे जाओ। नाइट नो चिप्स वाली भूख जिसको लगी ना उसको किसी को खाना नहीं। ये गाइस वैसे इसे साफ हो रहा है। मैं फिर क्या खाना क्या मुझे बताओ साथ साथ। अच्छा गाइस क्या बदतमीजी है, गुड बॉय। अच्छा जनाब अभी इतना 100% क्लीन नहीं हुआ, अभी आप देख रहे होंगे। मैं ना इसका स्प्रे लेकर आऊँगी, मेरे पास स्प्रे नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने मांझी कर दी है, ऊपर से भी की है। ये उतर नहीं रहा था, ये भी स्प्रे के साथ ही जाएगा। मुझे इतना हाथ में ना कामना शुरू हो गए, क्योंकि मेरे ना बाजू के अंदर पहले मसला, और मुझे वैसे भी तकलीफ़ होती रहती है। आज एक और मेरा मिशन है, मैं आपको दिखाती हूँ मेरा क्या मिशन है। मेरे जो रूम का जो वॉशरूम है ना, ये देखिए कितना साफ़ हो गया ना। अभी पीछे से करना है मैंने भी, तो अभी मैं इसी के पीछे लगी हुई थी साफ़ करने ना। अभी मेरा जो रूम का वॉशरूम दिखाती हूँ आपको, मैंने वो भी क्लीन करना है। ओके जनाब ये मेरा सेकंड वॉशरूम है, जो कि मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती, क्योंकि इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये थी, ये ना बंद हो गया था, इसका पानी है ना ऊपर आ जाता ठीक है। तो ये मैं लेकर आई थी, मैंने कहा चलो यार इसको मैं डालती हूँ। इसको डाल के मैंने बिस्मिल्लाह पता नहीं कितना डालते हैं। आज मेरा मिशन है ये, इसको मैं डाल के छोड़ दूँ ठीक है। ये डाल रही हूँ फेस के ऊपर, क्या ही कैमरा दिखाऊँ मैं। अब ना ये जब थोड़ा सा नीचे जाएगा ड्रेन होगा, अल्लाह करे खोल जाए। मेरा आज ये मिशन है, और आज आपको दिखाऊंगी अगर आपके वॉशरूम बंद हो जाता है ना घर का, तो आपने इसको कैसे खोलना है। तो ठीक है जनाब वॉशरूम में सिर्फ वो डाल कर आई हूँ, और ये बाजी मेरे पीछे कि मेरे से प्ले करो कह रही मेरे से खेलने के लिए। अब मैं इसका बैठ के 10 मिनट खेलूँगी, फिर इन सब की डिवाइसेस वापस लूँगी, टीवी बंद करूँगी, फिर इनको कुछ टीवी लगा के दूँगी, फिर इनको कुछ बना के दूँगी लंच का। ओके जान लुक एट मम्मी, लव यू सो मच मेरा स्मॉल बेबी। ओके जनाब मैंने गर्म पानी रख दिया है वो उसके अंदर डालने के लिए, तो मैं आपको साथ साथ दिखाती हूँ गर्म पानी क्यों चाहिए, मैं आपको वो भी बताती हूँ ठीक है। अच्छा जनाब अभी मैं आपको दिखाती हूँ, ये मैंने डाल के तकरीबन 20-25 मिनट, क्योंकि मैं जोहा के साथ खेलने लगी थी बाहर, थोड़ा काम शाम किया। ईशा दिखाओ जरा, ईशा रिकॉर्ड करी है, ये खुद ही हो गया है ठीक है। पानी नीचे खुद ही ड्रेन हुआ है। अभी क्या कहते हैं बेकिंग सोडा, ओके आपने खुला डालना, मतलब कि अच्छा खासा डालना ठीक है। और ये विनेगर डाल रही हूँ मैं, इसे तो दिखाना तरीके से। ये जो बाहर निकला ना, क्योंकि पता नहीं क्या मसला है, ये देखें पकना शुरू हो गया।
ईशा मेक श्योर इसी के ऊपर रखना, मैं गर्म पानी लेके आ रही हूँ। आया था दिस ईशान प्लीज बाहर आओ, धुआं निकला, ये एसिड है। आई डोंट, ईशा इसको चूल्हे पे रखा बेटा। हाँ ये यहाँ से पकड़ना, क्योंकि मैंने ईशा को इसलिए भेजा, इसमें बहुत स्मेल आ रही है, तो आई डोंट वांट के समथिंग हैपन टू माय चाइल्ड। ये मैं हमेशा ऐसे बंद करती थी, तो ये कोट मेरे ऐसे रहते थे। अभी मैं इसका भी ठिकाना करती हूँ, ठीक है। मैं यूज़ नहीं करती नहीं वॉशरूम काफ़ी टाइम से, तो अब इसको देखते हैं इसका क्या हालात होती है, ठीक है। ये देखो पानी जो भी गंद ऊपर आ रहा है, ठीक है। मैं और मुझे लगता है गर्म पानी डालना पड़ेगा। अभी जा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये वेट डिड इट। अभी और करना है मुझे, पानी और निकले। गाइस मैंने सोचा कि ना पहले मैं इनको ये पिज़्ज़ा गर्म कर ही दूँ, फिर मैं ना, क्योंकि अगर मैं स्पेशली दूसरी चीज़ें बनाने बैठूंगी ना, बिस्मिल्लाह, तो ये चीज़ नहीं होगी, इसलिए मैं पिज़्ज़ा बना के साफ़ करूँगी, ठीक है। मुझे लग रहा है कि जो स्प्रे आएगा ना वो यहाँ पे, और वो जो दूसरा स्प्रे ना, मतलब कि यहाँ ओवन में, और ऊपर जो सारा एक ही स्प्रे होगा, वो मिलता है डॉलरामा से भी मिल जाता है। और क्लीनर के लिए, क्योंकि मैं चाह रही हूँ क्लीन हो, मुझे ना बड़ी उलझन सी हो रही है इन चीज़ों को देख के ना यार। वो वॉशरूम में मैं करके आई। अच्छा मैं गाइस एक दफ़ा हैं, मैं वॉशरूम का जो अच्छा एक और बात गाइस मैं बताना चाह रही हूँ, मेरे जो दूसरा टप है मेरा, उसमें भी मसला हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ। ओके जनाब, किचन वॉशरूम के चक्कर में जी पिज़्ज़ा बेचारा आपकी कुक हो गया, ठीक है, क्योंकि मैं ओके सो अभी बच्चों को मैं पिज़्ज़ा खिला रही हूँ। पिज़्ज़ा खिलाने के बाद मैं इंशाल्लाह दूसरे वॉशरूम का ना, वो क्या कहते हैं टप होता है ना, वो टप ही नहीं खुल रहा, क्योंकि वो जो पता नहीं क्या स्यापा है, खुल ही नहीं रहा पानी। वो जो क्या कहते हैं, नहीं वो जो ऊपर नीचे करते उसको ऊपर कर दो तो पानी ड्रेन हो जाता है, बंद कर दो तो पता नहीं स्टॉकर आई डोंट नो, वो खुल नहीं रहा। तो मैंने कहा यार इतनी मेहनत नहीं करी, मेरे शोल्डर में पहले पेन हो रही है। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वो वॉशरूम का वो खुल चुका है। और मैंने कहा चलो मैं आपको बताऊं, ये अपने मैंने $400-500 सेव किए हैं। आपको भी पता है कि जब ये लोग आ जाते हैं ना तो 400-500 कहते हैं। ओके ईशा भैया 400-500 कहते हैं, लेकिन लेते हैं हमेशा ज्यादा है ये, ठीक है, इट्स ओके। तो मैं ओके ये कर रही हूँ ताकि ओके ठीक है जनाब, अभी बच्चों को खाना खिला दूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। चलो जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा काम तो मुक गया, मेरे पैसे भी मुक गए, और अब मैं आज इस वॉशरूम को करूँगी ऑर्गेनाइज। है मेरे पाँव के नीचे कोई चीज़, इसको ऑर्गेनाइज करके मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। ओके जनाब, अभी मेरा ये प्लान है कि जो टॉयलेट का ये वाला हिस्सा होता है ना, इसके अंदर भी डालूँ ताकि टैंकी भी साफ़ हो जाए, ठीक है। अभी मैंने पूरे घर के, अभी मैंने ये साफ़ करना है, ठीक है, डस्ट आई हुई है। पूरे घर के जो मैट होते हैं ना, किचन के और एंट्रेंस के और बालकनी का रेड वाला, ठीक है, इसके अंदर डाल के गर्म पानी उबलती है, गर्म पानी उबलता हुआ पानी है, ठीक है, इसके अंदर डाल के मैंने रख दिया है ताकि थोड़ी मिट्टी निकले। फिर मैं रात को ना 7 बजे के बाद इसको लॉन्ड्री में डाल दूँगी, और एक लॉन्ड्री इसके चला दूँगी छोटी वाली, ताकि ये एरिया भी क्लीन लगे, ठीक है, क्योंकि मुझे होता है कि यार थोड़ा साफ़ लगना चाहिए, तो ये भी मैं साफ़ करूँगी। ओके जनाब, ज़ोहर असर की नमाज़ का टाइम चल रहा है, और वेदर देखो काफ़ी अच्छा हो गया है। मैंने कहा चलो मैं आपको बताऊं कि वेदर क्या चल रहा है। जो ऐसा नहीं क्यों नो मैस ओके। सुभान अल्लाह, इतना प्यारा वेदर, इतना खूबसूरत, बादल चेक करो जैसे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, इतना, और सर्दी नहीं लग रही। दिल चाह रहा है बच्चों को बाहर लेके जाऊँ, पर बच्चे सुबह से ना ज़रा क्रैंकी हुए हैं, शायद मैंने ना इनकी डिवाइस बंद की है और टीवी बंद किया हुआ है, और इनको बोला लॉन्ड्री उठाने के लिए। इन्होंने पूल जाना था, पूल मैंने इनका कैंसिल किया, और इसलिए नो टीवी, नो डिवाइस, नो पूल। सो मैंने कहा जब तक एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करोगे तो कुछ नहीं मिलेगा। इधर देखो, सुभान अल्लाह। अच्छा जनाब, आई होप कि ये मेरे स्टोर रूम का हाल है। ओके जनाब, आई होप कि आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। मेक श्योर लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करके कर दीजिएगा। और बच्चे अभी क्या कर रहे हैं वो कल के व्लॉग में देखिएगा। खाना शाना खा लिया, पर अभी रात का डिनर का जो है ना, डिनर मैंने करना स्नैक्स खाया बच्चों ने, मैंने अपना दोपहर का लंच वही खाया जो मैंने आपको सैंडविच बना के दिखाया था। और थक गई हूँ, मेरे शोल्डर में बहुत ज़्यादा पेन हो रही है, और उसी शोल्डर से मैंने अपना फ़ोन पकड़ा हुआ। थैंक यू सो मच फॉर द वाचिंग। आई होप कि आज आपका व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। मेक श्योर अपना कमेंट्स करके ज़रूर मुझे बताइएगा कि थैंक यू सो मच जो लोग मुझे कमेंट
उनके लिए मेरी बहुत सारी दुआएं, जो मुझे कमेंट्स करते हैं, जो लाइक करते हैं, जो नहीं करते, अल्लाह मैं उनको भी खुश रखे, लेकिन तुझे करोगे तो मैं तुम्हारी वजह से डबल दुआ करूंगी। एनीवे आई एम जस्ट किडिंग। प्लीज एंड प्लीज एंड प्लीज आप लोग सब कमेंट्स जरूर क्या करें, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना, उनको जवाब देना बहुत ज़्यादा पसंद है, और लाइक भी आप क्या करें, मुझे वो भी बहुत पसंद है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिएगा। सी यू फॉर द नेक्स्ट ब्लॉग। अल्लाह हाफिज़।